दोस्तों, माँ तो माँ ही होता है ना, चाहे पक्षी का हो चाहे इंसान का हो। माँ का बच्चे के लिए जितना दर्द है किसी को ये फील नहीं हो सकता है दुनिया में। दोस्तों देख सकते हैं वीडियो में। दोस्तों अच्छा लगे तो लाइक शेयर कर देना और फॉलो भी कर लेना मुझे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए।